प्यारे दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खांसी। यानी कि अगर आपको खांसी हो गई है तो आप खांसी को जड़ से ख़त्म कर सकती हैं इस अचूक घरेलू नुस्खे के इस्तेमाल से, जिसको बनाना बेहद ही आसान है और कुछ भी आपको बाहर से नहीं लाना है। बिल्कुल फ्री की दवाई है। आप इसको अपने घर पे बनाइए और अपने छोटे हों, बच्चे हों, बड़े हों, सभी की खांसी जड़ से चली जाएगी। तो इसको बनाना कैसे है, सारा सब कुछ मैं आपको इसको बताऊंगी। तो चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसमें आपको करना क्या है, इसमें आपको लेना है इस रेमेडी में लौंग जो आसानी से आपके घर में गरम मसालों में मिल जाएंगे, जो अक्सर हर किसी के घर में रोज़ ही रहते हैं, जिसको आप पुलाव, बिरयानी वगैरह बनाने में इस्तेमाल करते हैं। तो इसके बाद आपको एक खाली भगोना लेना है और इस भगोने को अपने गैस पर रख देना है। गैस पर रखने के बाद में आपको इसमें लेना है पानी लेना है आपको 1 कप। अगर आप बड़े हैं, अपने लिए बना रहे हैं, तो आपको 1 कप पानी लेना है और उसको गर्म होने के लिए रख देना है। जब तक हम इसमें बता दें आपको लौंग कितने लेने हैं। आपको लेने हैं पूरे 4 लौंग। सारे फूल वाले लौंग लीजिएगा, बिना फूल का लौंग ना लें। तो 4 लौंग ले करके आपको चारों लौंगों को जो हमने पानी गर्म होने रखा है उसमें डाल देना है। अब इस लौंग को डाल के पानी को अच्छे से आपको पकाना है, लगभग 10 से 5 मिनट धीमी आंच पर इसको पकाइए, ताकि सारे लौंग का फ्लेवर अच्छे से हमारा पानी में आ जाए। तो ये हमारा पक चुका है, अपने गैस को बंद कर देंगे। अब ये देखिए, इसको आप अपने वापस कप में निकाल लेंगे। मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको बच्चों को कैसे देना है, कितना देना है। तो ये हमारा लौंग का पानी, जो लौंग की चाय है, वो बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसको आपको हल्का गर्म, यानी कि जब हल्का गुनगुना होता है, जैसे कि आप चाय पीते हैं, उसी तरीके से आपको इसको पीना है। लेकिन पीते समय जो है आपको जो लौंग है इस पानी में, वो लौंगों को आपको निकाल देना है। इन लौंगों को निकालने के बाद में आपको इस पानी को पीना है चाय की तरह, सिप सिप करके अच्छे से। सुबह में पीजिए और शाम में पीजिए। दिन में सिर्फ 2 बार इसका सेवन करें। आपकी खांसी कैसी भी है जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो, और मैं बता दूं आपको बच्चों को कैसे देना है। अगर आप छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो आपको देना है, 10-12 साल के बच्चे हैं तो उनको देना है आपको आधा कप पानी और 2 लौंग। यानी कि दोनों की जो क्वांटिटी हमने ली थी, 1 कप पानी 4 लौंग, तो बच्चों के लिए आपको आधा कप पानी और 2 लौंग कर देने हैं। इसको पका करके इसी तरीके से सुबह शाम दीजिए, खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी।